आय हाय फंस गई गर्दन। रुक जा, रुक मैं निकलवाऊँ, रुक रुक रुक। नीचे कर, नीचे को, नीचे कर, नीचे कर, नीचे कर, नीचे नीचे कर, नीचे निकाल। निकल गई। क्यों फंसा हुआ है तो इसमें है? अब मत फंसाइए है। अब ना फंसी अपनी गर्दन इसमें, है ना, लग जाएगी ना चोट।